सिमिलरली देर आर सम प्रोसेसेस विच आर द कम्पीटिंग प्रोसेसेस. इसका मतलब है कि इफ देर इज सम कॉमन रिसोर्स देन टू और मोर देन टू प्रोसेसेस आर कम्पीटिंग टू एक्सेस टू दोज रिसोर्सेज. सो हूसोएवर विंस द रेस इज कॉल्ड द विनर ऑफ द कंपटीशन बिटवीन द प्रोसेसेस. If we have taken an example of the IRCTC ticket booking, wherein the number of seats are limited and everyone wants ticket booking or everyone wants the reservation in the train. So only a few people will get the Tatkal reservation. So everyone who is trying to book the ticket, or you can say that for everyone who is trying to book the ticket, the IRCTC server will generate the process and all those processes will keep running in parallel. But when it comes to the allocation of the seat, so allocation of the seat can be done to the limited number of the processes only. Okay, we have seen this with an example of the count variable. We have two processes here, one is P1 and P2, and the count is updated or incremented in one of the process and count is decremented in the other process. Okay. So the access to this count variable becomes the critical section. We cannot allow the two process to access this count variable at the same time or updation to the count variable at the same time. So we will have to apply some restriction. We've seen with the example also, अगर हम ऑर्डर ऑफ स्टेटमेंट चेंज करते हैं, जैसे कि हमने काउंट प्लस प्लस स्टेटमेंट को असेंबली लैंग्वेज कोड में कन्वर्ट किया था, फिर हमने ऑर्डर ऑफ एग्जीक्यूशन जैसे ही चेंज किया है इसका, या हमने प्रीम्पशन अलाउ करके ऑर्डर ऑफ एग्जीक्यूशन चेंज किया दो प्रोसेसेस के लिए, देन हमारा जो वैल्यू है, फाइनल जो वैल्यू है वो इनकंसिस्टेंट आने लगी. तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम की रिस्पॉन्सिबिलिटी मान लीजिए, या फिर आप प्रोग्रामर की रिस्पॉन्सिबिलिटी मान लीजिए, कि उसको कंसिस्टेंट वैल्यू ही लानी है, इनकंसिस्टेंट वैल्यू अलाउ नहीं करनी. तो वी विल सी लॉट ऑफ मैकेनिजम्स बाय विच दिस कंसिस्टेंट वैल्यू में काम. आई ऑल्सो डिस्कस अबाउट द रेस कंडीशन. द रेस कंडीशन वॉज लाइक इफ टू और मोर देन टू प्रोसेसेस आर एक्चुअली डीलिंग विद कंडीशन वेयर देयर इज सम कॉमन रिसोर्स आर, then either P1 will get this R or the P2 will get this R. So whosoever gets the R is called the winner. So there is a race between the various processes. There is a race between various processes for the access of the resource. And whosoever process gets the resource is called the winner. It means there is a race between the various processes. Then we have discussed about the critical section. It means इफ देर आर सम कॉमन रिसोर्स, जैसे हमें काउंट वेरिएबल का भी हमने जो एग्जाम्पल लिया था, इसका जो अपडेशन है दैट इज कॉल्ड द क्रिटिकल सेक्शन. क्योंकि ये कॉमन वेरिएबल है और कॉमन वेरिएबल का जब भी हमारा एक्सेस होगा तो हम कहेंगे कि दैट इज द क्रिटिकल सेक्शन. तो हमारे प्रोग्राम में कॉमन वेरिएबल का एक्सेस कई प्लेसेस पे हो सकता है. इट कैन हैपन एट टू और मोर देन टू प्लेसेस. तो जहां जहां पे एक्सेस होगा कॉमन वेरिएबल्स का, वी विल से दैट दैट इज द क्रिटिकल सेक्शन. और जहां पे भी एक्सेस नहीं होगा, या अदर पार्ट जो हमारा प्रोग्राम का होगा, वी विल से दैट दैट इज द नॉन क्रिटिकल सेक्शन. एंड टेक एन एग्जांपल, और इफ यू कंसीडर अ सिचुएशन वेयर देयर आर 10 स्टेटमेंट्स इन द प्रोग्राम. आउट ऑफ दीज 10 स्टेटमेंट्स, लेट्स से स्टेटमेंट नंबर 2 इज द access to the count variable, statement number 5 is the access to the count variable, statement number 8 is also the access to the count variable. So all these places 2, 5 and 8 are called the critical section. These will be called as critical section, and other parts are said to be non-critical section. So 1, 3, 4, 6, 7, 9 and 10, since we are not using the common variable here, these are called the non-critical section. So either a program will be there in the critical section or a program will be there in the non-critical section. Now to provide the consistent value, or to provide the consistent outcome of the shared variable, we actually apply some conditions before entering to the critical section. So the
the condition, wherever the condition is applied, that is called the entry section. And when we exit from the critical section, those preconditions have been removed, or those preconditions are removed. So we call that the exit section. जो भी हमारा क्रिटिकल सेक्शन है उसमें एंट्री से पहले हमें एक कंडीशन चेक कर लेनी चाहिए, और उसके बाद फिर एग्जिट के समय जो है अगर हमने कोई एक कंडीशन सप्लाई की थी उस कंडीशंस को हम रिमूव कर देते हैं, या फिर अगर हमने कोई एक चेंज किया था किसी सिस्टम में उस सिस्टम के चेंजेस को हम रोल बैक कर देते हैं। तो सिंक्रोनाइजेशन मैकेनिज्म्स का यूज किया जाता है, और सिंक्रोनाइजेशन मैकेनिज्म्स हम यही करते हैं, जो एंट्री सेक्शन है वो लगा देते हैं और एग्जिट सेक्शन है वो लगा देते हैं अलॉन्ग विद दी क्रिटिकल सेक्शन। क्रिटिकल सेक्शन तो गिवन ही है हमें, और उसके ऊपर एक एंट्री सेक्शन लगा देंगे जिससे कि हमारे क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री रेस्ट्रिक्टेड हो। जो कुछ प्रोसेसेस उन कंडीशंस को सेटिस्फाई करते हो केवल वही क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री करें, बाकी लोग क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री। Now we have also discussed about the requirement of the synchronization mechanism. I again repeat, the synchronization mechanisms are the solution to the critical section problem. So whenever we are designing any solution to the critical section problem, all those solutions should satisfy the condition that it should provide the mutual exclusion, means not more than one process can remain in the critical section at a time. So that is the primary goal. Another thing is the progress. It means अगर एक प्रोसेस को क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूट नहीं करना है तो वो दूसरे प्रोसेस को क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूट करने से रोकेगा नहीं, ठीक है। सो इफ वन प्रोसेस डज नॉट वॉन्ट टू एंटर द क्रिटिकल सेक्शन, इट विल नॉट रेस्ट्रिक्ट द अदर प्रोसेस टू एंटर द क्रिटिकल। सो दिस इज द प्रोग्रेस प्रॉपर्टी। एंड सेकेंडरी गोल्स इसके जो होंगे सिंक्रोनाइजेशन मैकेनिज्म्स के, दे विल बी बाउंडेड वेट। इट मीन्स व्हेन अ प्रोसेस वॉन्ट टू एंटर द क्रिटिकल सेक्शन, it may enter the critical section for a limited number of times in one go. After that, it will have to see the critical section so that the other processes can also come in the critical section. So bounded wait means some waiting condition or some wait is applied. After that, ek process ko critical section ko free karna hoga. And then the architectural neutrality is kya hai ki agar aap koi solution provide kar rahe hain is critical section ki problem ka, तो वो सोल्यूशन ऐसा बनाए जो कि जेनरिक हो, ठीक है। अगर वो जेनरिक नहीं, जेनरिक का मतलब क्या है कि वो हर तरह के सिस्टम पे चल जाए, हर तरह के हार्डवेयर पे चल जाए, हर तरह के सॉफ्टवेयर पे चल जाए, ऐसा ना हो कि वो किसी लिमिटेड सॉफ्टवेयर पे या लिमिटेड हार्डवेयर पे ही चले। सो दिस इज द आर्किटेक्चरल न्यूट्रलिटी। सो दिस वॉज द ब्रीफ ऑफ व्हाट वी डिस्कस्ड यस्टरडे। टुडे वी विल डील विद सम ऑफ द सॉल्यूशंस ऑफ द क्रिटिकल सेक्शन प्रॉब्लम, और फिर हम लोग थोड़ा अपना पेस स्लो कर देते हैं, और वी विल फर्स्ट सी the use of locked variable as a solution of the critical section problem. So, सबसे पहली बात तो ये जो lock है, it is lock हम कह तो रहे हैं इसको, but लेकिन अगर हम dressing room का एक example लें, dressing room वाला, तो this is not the lock. What is happening there? This is the dressing room, and in this dressing room, there is a tag hanging. There is no lock, but there is a tag hanging outside. The tag may contain either V or O. V means it is vacant. O means this is occupied. Okay, जिस भी person को critical section में entry करना है वो क्या करेगा कि इसको ये जो dressing room है इसके tag को देखेगा। अगर इसका tag V लगा हुआ है इसका मतलब कि वो vacant है, तो वो entry कर जाएगा critical section में। इसका मतलब क्या है कि dressing room में enter कर जाएगा, लेकिन enter करने से पहले यहाँ पे O tag लगा देगा, occupied tag, ठीक है। और जब यहाँ से वो बाहर निकलेगा या क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो जाएगा, ड्रेसिंग रूम से इसका काम कंप्लीट हो जाएगा, तो इस ओ को ये चेंज कर देगा वी में, ठीक है। सो दिस इज वेरी सिंपल दैट व्हेनेवर अ पर्सन हैज टू एंटर द ड्रेसिंग रूम, ही जस्ट सीज कि क्या टैग लगा है यहाँ पे। अगर वैकेंट लगा है तो ये एंट्री कर जाएगा, लेकिन एंट्री करते समय इस टैग को ये ओ कर देगा जिससे कि अदर पर्सन इसको ऑक्यूपाइड देखे, और जब ये बाहर निकलेगा तो इस ओ को फिर से वी कर देगा ताकि दूसरा कोई अगर पर्सन हो तो अगर उसको एंट्री करना हो क्रिटिकल सेक्शन में तो वो एंट्री करता है। तो दिस इज वेरी सिंपल। अगर आप इसको रियल लाइफ एग्जांपल से इसको समझ गए हैं तो इसका सोल्यूशन भी समझना बहुत ही आसान है। नाउ दिस इज द सोल्यूशन, ओके। ऑन द लेफ्ट हैंड साइड द सोल्यूशन इज रिटन। व्हाट इज हैपनिंग हियर दैट वी आर अप्लाइंग द एंट्री सेक्शन एंड एग्जिट सेक्शन।
एग्जिट सेक्शन कौन सा है? क्रिटिकल सेक्शन के नीचे वाला जो सेक्शन है वो एंट्री सेक्शन है। यहाँ भी कह रहे हैं कि वन और टू, यहाँ पे इसलिए मैंने लाइन नंबर मेंशन कर दिया है। इरेज ऑल द थिंग्स हियर, चेंज द कलर ऑफ स्क्रीन। सो व्हाट्स हैपनिंग हियर दैट वन एंड टू आर द एंट्री सेक्शन एंड फोर इज द एग्जिट सेक्शन। लाइन नंबर वन एंड टू आर द एंट्री सेक्शन एंड लाइन नंबर फोर इज द एग्जिट सेक्शन। सो ये जो लाइन नंबर वन टू है ये चेक अप्लाई करेगा जब भी क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री करना होगा उसके लिए। सो वी आर यूजिंग अ लॉक वेरिएबल, और अगर लॉक की वैल्यू जीरो है इसका मतलब है कि मेरा क्रिटिकल सेक्शन फ्री है, और अगर लॉक की वैल्यू वन है सो दैट मीन्स दैट माई क्रिटिकल सेक्शन इज ऑक्यूपाइड। ठीक है, तो किसी भी पर्सन को अगर क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूट करना होगा तो सबसे पहले वो चेक करेगा लॉक की वैल्यू। तो अगर लॉक की वैल्यू जीरो नहीं है तो वो फिर से लॉक की वैल्यू को चेक करेगा और लगातार लॉक की वैल्यू को चेक करता है, रिपीटेडली इस लॉक की वैल्यू को चेक करता रहेगा। इसीलिए हमने लूप लगाया है, क्योंकि हमने लूप लगाया है और लॉक की वैल्यू लगातार चेक हो रही है इसलिए ये बिजी वेटिंग सोल्यूशन। आई ऑल्सो टोल्ड यू ऑन द लास्ट टाइम कि दो तरह के सोल्यूशन होते हैं, एक बिजी वेटिंग सोल्यूशन होता है, एक विदाउट बिजी वेटिंग सोल्यूशन होता है। ठीक है, तो जो बिजी वेटिंग सोल्यूशन होता है उसमें लगातार हम चेक चेक करते रहते हैं, है ना, और जो विदाउट बिजी वेटिंग है आपने एक बार चेक कर लिया फिर जाके आप आराम से बैठ गए, और जब वो फ्री होगा तो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा कि हमारा क्रिटिकल सेक्शन फ्री है, फिर आप जाके एक्सेस करिए। लेकिन ये जो सोल्यूशन है वो बिजी वेटिंग सोल्यूशन है जिसमें लॉक की वैल्यू को हम लगातार चेक करते हैं। जैसे हमें पता चला कि लॉक की वैल्यू जीरो है, ये वन नंबर स्टेटमेंट कंप्लीट हो गया, स्टेटमेंट नंबर वन हमारा कंप्लीट हो जाएगा, व्हाइल लूप से हम बाहर आ जाएंगे, और लूप से बाहर आने के बाद हमने लॉक की वैल्यू को वन कर दिया। क्यों लॉक की वैल्यू को वन किया हमने? क्योंकि अब इस प्रोसेस को क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री करना है, क्योंकि इस पर्सन को क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री करना है तो इसलिए ये बाकी लोगों के लिए या दूसरे पर्सन को या दूसरे प्रोसेस को ये इन्फॉर्म करेगा, या दूसरा पर्सन अगर चेक करेगा तो उसको लॉक की वैल्यू वन मिल गई। आई अगेन रिपीट व्हाट आई एम सेइंग दैट कि अगर लॉक की वैल्यू जीरो मिल गई तो ये क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री करेगा, लेकिन एंट्री करते समय लॉक की वैल्यू को वन कर देगा। एंट्री करते समय लॉक की वैल्यू को वन क्यों करेगा? एक प्रोसेस क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री करने जा रहा है तो दूसरा नहीं एंट्री करेगा ना, दूसरा ना एंट्री करे इसके लिए इसने लॉक की वैल्यू को वन कर दिया। ठीक है, नाउ जैसे इसने लॉक की वैल्यू वन कर दी फिर ये क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री कर, क्रिटिकल सेक्शन एंट्री कर गया, क्रिटिकल सेक्शन को एग्जीक्यूट किया, और क्रिटिकल सेक्शन को एग्जीक्यूट करने के बाद क्रिटिकल सेक्शन से बाहर आते समय इसने लॉक की वैल्यू को जीरो कर दिया। कीपिंग द लॉक की वैल्यू को जीरो करना, फोर्थ नंबर स्टेटमेंट देखिए कि जो लॉक की वैल्यू है वो जीरो हो गई। लॉक जीरो का मतलब क्या है कि क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूशन फिनिश हो गया ना इस प्रोसेस का, तो लॉक को जीरो कर देगा इसका मतलब क्या है कि वो फ्री कर रहा है क्रिटिकल सेक्शन को। ये इन्फॉर्मेशन है फॉर द अदर प्रोसेसेस कि ये वाला जो प्रोसेस है वो क्रिटिकल सेक्शन को फ्री कर। ओके, नाउ लेट मी टेल यू वंस अगेन व्हाट आई सेड। यहाँ पे हमने एक एग्जांपल ड्रेसिंग रूम का लिया। ठीक है, ड्रेसिंग रूम में दो चीजें थी, एक वी और एक ओ, टैग लगा हुआ है। वी का मतलब वैकेंट है, खाली है, ओ का मतलब ऑक्यूपाइड है। ठीक है, जिस भी पर्सन को क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री करना है, ड्रेसिंग रूम में एंट्री करना है, वो चेक करेगा कि ये वैकेंट टैग लगा है क्या, अगर वेकेंट टैग लगा है तो एंट्री करते रहो, अगर ऑक्यूपाइड लगा है तो वेट करते रहो, लगातार नॉक करते रहो। ठीक है, ओ लगा है तो वेट करते रहो, जब बाहर आएगा कोई पर्सन तो वी लगा देगा, फिर आप एंट्री करते रहो। लेकिन आप एंट्री करने करते समय वी को ओ में कन्वर्ट करते, ठीक है, ये आप ही की रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आप वी को ओ में कन्वर्ट करते। सिमिलर सी चीज यहाँ पे है, अगर किसी प्रोसेस को क्रिटिकल सेक्शन में एंटर करना है तो उससे पहले लॉक को वो चेक करेगा, लॉक की वैल्यू जीरो है तो वो एंटर कर सकता है क्रिटिकल सेक्शन, लेकिन एंटर करने से पहले लॉक की वैल्यू को वन कर देगा। लॉक की वैल्यू वन मतलब ऑक्यूपाइड सेट कर रहा है ड्रेसिंग रूम में, फिर उसके बाद ये क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री कर जाएगा। क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री करने के बाद जब वो क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूट कर लेगा, बाहर निकलते समय लॉक की वैल्यू को फिर से जीरो कर। ठीक है, तो ये लॉक की वैल्यू जीरो एक इंडिकेशन है कि अब क्रिटिकल सेक्शन फ्री हो गया। ओके, Now let's see some conditions. Yes, that's the situations from देखते हैं, है ना?
हमें प्रूव करना पड़ेगा ना कि ये सारी कंडीशंस को सेटिस्फाई करता है। लेकिन उससे पहले जरा हम कुछ सीक्वेंस चेक करके देखते हैं कि क्या ये सही सोल्यूशन हमें प्रोवाइड कर रहा है या नहीं कर रहा। एक सिनेरियो देखते हैं। सिनेरियो ये है कि एक P1 प्रोसेस है जो मैं ये जो बॉक्स बना हुआ है इस बॉक्स को रेफर कीजिएगा, ठीक है, ऊपर की तरफ ये जो बॉक्स बना हुआ है इसको रेफर कीजिएगा। इसमें हम कह रहे हैं कि P1 प्रोसेस ने स्टेटमेंट नंबर 1 एग्जीक्यूट किया, 2 एग्जीक्यूट किया, 3 एग्जीक्यूट किया, ठीक है, 1 2 3। तो 1 2 3 एग्जीक्यूशन का क्या मतलब है कि ये एंट्री कंडीशन चेक किया इसने, फिर क्रिटिकल सेक्शन भी एग्जीक्यूट कर रहा है। और क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूट करते करते P1 प्रोसेस क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूट करते करते इसका प्रीमिशन हो गया। ये जो खड़ी पाई है इसका मतलब है कि प्रीमिशन हो गया। अगर इसका प्रीमिशन हो गया तो अब P2 प्रोसेस ने चेक किया। तो P2 प्रोसेस ने अगर इसको चेक किया तो इसको क्या पता चलेगा P2 को कि हमारे लॉक की वैल्यू 1 है। लॉक की वैल्यू 1 है इसका मतलब ये क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री नहीं कर सकता, है ना। अच्छा, P2 प्रोसेस अगर पहला ही स्टेटमेंट एग्जीक्यूट कर रहा है, अगर P2 प्रोसेस पहला ही अपना स्टेटमेंट एग्जीक्यूट कर रहा है, इसका मतलब कि P2 प्रोसेस इज इन बिजी वेटिंग। बिजी वेटिंग क्यों? क्योंकि एक नंबर स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो रहा है। एक नंबर स्टेटमेंट क्या है? वाइल लूप में कंडीशन को चेक करता है। तो P2 प्रोसेस लगातार 1 नंबर स्टेटमेंट को चेक कर रहा है, इसका मतलब कि P2 प्रोसेस बिजी वेटिंग है, ठीक है। इट वॉज जस्ट जस्टिफिकेशन की ये बिजी वेटिंग सोल्यूशन। चलिए दूसरा सिनेरियो देखते हैं। दूसरा सिनेरियो ये कह रहा है कि P2 प्रोसेस जो है उसने स्टेटमेंट एग्जीक्यूट किया, सॉरी P1 प्रोसेस को, P1 प्रोसेस ने स्टेटमेंट एग्जीक्यूट किया 1 2 3। तो 1 के कोरस्पॉन्डिंग मान लेते हैं इसको लॉक की वैल्यू 0 मिल गई, 2 के कोरस्पॉन्डिंग इसने लॉक की वैल्यू को 1 कर दिया, ठीक है। P1 प्रोसेस के लिए बात कर रहे हैं, लॉक की वैल्यू 0 है स्टेटमेंट नंबर 1 के अकॉर्डिंग, 2 नंबर के अकॉर्डिंग लॉक नंबर की वैल्यू 1 है, 3 नंबर के अकॉर्डिंग ये क्रिटिकल सेक्शन में एंटर कर गया। P1 प्रोसेस क्रिटिकल सेक्शन में एंटर कर गया। अब इसका प्रीमिशन हो गया, प्रीमिशन हो गया तो P2 प्रोसेस ने चेक किया 1, ठीक है। P2 प्रोसेस ने जब चेक किया, आप ये P2 प्रोसेस की बात कर रहे हैं, P2 प्रोसेस ने 1 चेक किया तो 1 स्टेटमेंट क्या है? कंडीशन चेक है, किस पे? लॉक पे, लॉक की वैल्यू उसको 1 मिली, ठीक है। चेक कर ही रहा था तभी उसका प्रीमिशन हो गया, फिर से खड़ी पाई आ गई, इसका मतलब उसका प्रीमिशन। इसके प्रीमिशन के बाद P1 प्रोसेस ने स्टेटमेंट नंबर 4 एग्जीक्यूट कर दिया। स्टेटमेंट नंबर 4 एग्जीक्यूट करने का क्या मतलब है कि लॉक की वैल्यू को उसने 0 कर दिया, लॉक की वैल्यू को उसने 0 सेट कर दिया, ठीक है। अब मान लीजिए कि जो P2 प्रोसेस है वो स्टेटमेंट चेक कर रहा है 1, सॉरी P2 प्रोसेस स्टेटमेंट चेक कर रहा है 1 देन 2 एंड देन 3, है ना। तो 1 के कोरस्पॉन्डिंग क्या होगा? इसने देखा कि लॉक की वैल्यू 0 है या 1 है, तो लॉक की वैल्यू 0 है। 2 का मतलब क्या है? कि लॉक की वैल्यू 1 है। 3 का मतलब क्या है? कि ये क्रिटिकल सेक्शन में एंटर कर सकता है, इसका मतलब P2 प्रोसेस क्रिटिकल सेक्शन में एंटर कर सकता है। तो हम जस्ट ये वेरीफाई कर रहे थे कि अगर प्रीमिशन होता रहे तो क्या क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री रिस्ट्रिक्टेड रहेगी या नहीं रहेगी। तो अभी तक तो हमें ये लग रहा है कि एंट्री रिस्ट्रिक्टेड रहेगी, ओके। अब आइए हम क्या करते हैं कि इसका असेंबली लैंग्वेज कोड लिखते हैं, ठीक है। इसका हम असेंबली लैंग्वेज कोड लिखते हैं और असेंबली लैंग्वेज कोड से कहानी पूरी उल्टी हो जाएगी। हमने इसी चीज को असेंबली लैंग्वेज में लिखा, क्या लिखा जैसे चेक कीजिए, हमने यहाँ लिखा था व्हाइल लॉक इज नॉट इक्वल टू 0, तो हम यहाँ पे भी लिख लेते हैं व्हाइल लॉक इज नॉट इक्वल टू 0, स्टेटमेंट नंबर 1 है। स्टेटमेंट नंबर 2 कह रहा है लॉक इज इक्वल टू 1, 3 नंबर है क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री और 4 नंबर है लॉक की वैल्यू 0, ठीक है। तो हम जब इसको तोड़ रहे हैं तो इसका मतलब है कि लूप है। अगर लूप है तो लूप के लिए हमें क्या लगाना पड़ेगा? जंप स्टेटमेंट्स लगाने पड़ेंगे, कंपैरिजन होंगे और जंप स्टेटमेंट्स लगेंगे। तो हमने क्या किया कि लॉक की जो वैल्यू है उसको R0 नाम के रजिस्टर में स्टोर कर दिया। तो स्टेटमेंट नंबर 1 असेंबली लैंग्वेज में है लोड लॉक R0, लॉक की वैल्यू को R0 में स्टोर कर। फिर हमने R0 की वैल्यू को कंपेयर किया 0 से, ऑब्वियसली बात है ना, लॉक इज नॉट इक्वल टू 0, चेक हो रहा है 0 है क्या। तो हमने कंपैरिजन किया, सीएमपी का मतलब कंपैरिजन है, R0 का वैल्यू 0 से, हैश 0 का मतलब वैल्यू 0 से कंपैरिजन, ठीक है। अच्छा, अब 3 नंबर स्टेटमेंट क्या है कि जंप इफ नॉट 0, अगर जे एन जे का मतलब है जंप इफ नॉट 0 टू स्टेप 1,
अगर लॉक की वैल्यू जीरो नहीं है तो आप स्टेप वन पे जंप कर जाओ। ऑब्वियसली बात है, अगर लॉक वैल्यू जीरो नहीं तो हम जंप कर जाएंगे स्टेटमेंट नंबर वन। तो ये व्हाइल लूप तो हो गया। अच्छा, अब इसके बाद टू नंबर स्टेटमेंट कैसे हम एक्सपेंड करेंगे? टू नंबर स्टेटमेंट में कुछ नहीं करना, लॉक की वैल्यू को वन करना है। क्योंकि व्हाट वी आर डूइंग, वी आर स्टोरिंग वैल्यू वन इन द लॉक, स्टोर हैश वन इन द लॉक। तो वैल्यू वन हमने स्टोर कर दिया कहाँ पे, लॉक। फिर हम क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री कर गए। फिर क्रिटिकल सेक्शन जब फ्री किया तो क्या करना है आपको, लॉक की वैल्यू को जीरो सेट कर देना। सो इन द फिफ्थ स्टेटमेंट इन द असेंबली लैंग्वेज, स्टोर हैश जीरो मीन्स जीरो वैल्यू इन द लॉक। तो जो जीरो वैल्यू है दैट इज बीइंग स्टोर्ड इन द लॉक वेरिएबल। ओके, तो ये हमने असेंबली लैंग्वेज में कन्वर्ट किया। ये कितने लोगों को समझ में आ रहा है असेंबली लैंग्वेज कन्वर्जन? प्लीज रेज योर हैंड अगर आपको असेंबली लैंग्वेज में कन्वर्जन। ओके, कंडीशन है व्हाइल लॉक इज नॉट इक्वल टू जीरो, लूप में ही रहो। तो हमने क्या किया कि इस लॉक की वैल्यू को, लॉक की जो भी वैल्यू, उसको वेरिएबल आर जीरो में, सॉरी रजिस्टर आर जीरो में स्टोर कर दिया। तो लोड लॉक आर जीरो, फिर इसके बाद इसको चेक किया जीरो से, कंपेयर आर जीरो विद हैश जीरो, मतलब कि आर जीरो की वैल्यू को जीरो से कंपेयर करो। अगर ये जीरो है तो यस या नो में आंसर होगा ना इसका। अच्छा, इसके कोरस्पॉन्डिंग थर्ड नंबर स्टेटमेंट लिखा है जंप इफ नॉट जीरो, जो ऊपर सेकंड नंबर स्टेटमेंट पे वैल्यू आ रही है, अगर ये जीरो नहीं है तो स्टेप नंबर वन पे लूप कर जाओ। ठीक है, स्टेप नंबर वन पे लूप कर जाओ। इसका मतलब क्या है कि लूपिंग लूप में लगातार लॉक की वैल्यू जीरो से कंपेयर होती है। ओके, अच्छा, जैसे ही लॉक की वैल्यू जीरो आ जाएगी, कंपैरिजन स्टेटमेंट जो टू नंबर कंपैरिजन स्टेटमेंट है वो फॉल्स हो जाएगा। अगर वो फॉल्स हो जाएगा तो थर्ड नंबर स्टेटमेंट नहीं चलेगा। थर्ड नहीं चलेगा तो हमें फोर्थ पे मूव करना होगा, क्योंकि थर्ड नंबर स्टेटमेंट ये कह रहा है ना कि जंप ऑन नॉट जीरो, जीरो नहीं है तो मूव करो, लेकिन अगर जीरो है तो क्या करो, नीचे आ जाओ फोर्थ नंबर स्टेटमेंट में। फोर्थ नंबर स्टेटमेंट क्या कह रहा है, इसके नीचे हमने क्या किया था, लॉक में वन स्टोर किया। तो वही काम हम यहाँ कर रहे हैं, स्टोर वैल्यू वन इन लॉक कर रहे। फिर इसके बाद हम क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री कर रहे थे, बिल्कुल ऐसा ही है क्रिटिकल सेक्शन यहाँ पे। और फिर लास्ट में जब हमारा क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो जा रहा है, लॉक में हम जीरो स्टोर कर देते हैं। तो स्टोर हैश जीरो इन द लॉक, वैल्यू जीरो इन द लॉक। ये हमने कन्वर्जन कर दिया असेंबली लॉक। प्लीज लेट मी नो ये असेंबली लैंग्वेज आपको समझ में आया या नहीं, क्विकली प्लीज टेल मी, रेज योर हैंड्स एंड टेल मी। सी एवरीथिंग इज डिपेंडेंट ऑन दिस, माने कि मैं लगातार बोलता रहूँ आपको कुछ समझ में नहीं आया तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर मेरा पेस स्लो करने की जरूरत तो भी बताइए, बट आपको समझना पड़ेगा इसको। अगर आप इस लेवल पर नहीं समझ पाएंगे तो आगे कुछ भी नहीं समझ पाएंगे। ओके, सो वी हैव द एंट्री सेक्शन फ्रॉम 1 to 4 नाउ। एंट्री सेक्शन 1 to 4 है, सीएस में एंट्री है, क्रिटिकल सेक्शन में, और 5 नंबर एग्जिट सेक्शन, 5 नंबर इज द एग्जिट सेक्शन। सो नाउ जरा हम इसको वेरीफाई करते हैं अब कुछ कंडीशन से। ठीक है, विद सम कंडीशन लेट अस वेरीफाई दिस। तो सबसे पहले पहला स्टेटमेंट हम कह रहे हैं कि P1 ने 1 नंबर स्टेटमेंट एग्जीक्यूट किया। P1 ने 1 नंबर एग्जीक्यूट किया, इसका मतलब क्या है कि R0 में लॉक की वैल्यू आ गई। ठीक है, लॉक की वैल्यू R0 में आ गई, फिर इसका प्रीमिशन हो गया। फिर P2 ने स्टेटमेंट नंबर 1 चलाया। ठीक है, स्टेटमेंट नंबर 1 में चाहे जो भी था, मान लेते हैं कि लॉक की वैल्यू 0 थी, तो P1 ने भी चेक किया था, लेकिन इसका 1 नंबर में ही इसका वो हो गया, प्रीमिशन हो गया। फिर P2 ने 1 नंबर स्टेटमेंट चलाया, लॉक की वैल्यू 0 थी, इसलिए P2 ने 2 भी चलाया, 2 चलाया, 3 भी चलेगा, 4 भी चलेगा, क्योंकि लॉक की वैल्यू 0 है और वो क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री कर गया। ठीक है, क्रिटिकल सेक्शन में वो एंट्री कर गया। ठीक है, ये समझ में आया कि नहीं समझ में आया आपको? प्लीज अनम्यूट करके एक दो लोग बोलिए कि अगर P1 ने 1 नंबर स्टेटमेंट चलाया, उसने लॉक की वैल्यू स्टोर करा ली बस R0 में, P1 ने रजिस्टर में स्टोर करा लिया लॉक की वैल्यू, हमने माना है कि लॉक की वैल्यू 0 है यहाँ पे इनिशियल। नाउ P2 ने भी यही काम किया, P2 ने जो है दूसरे रजिस्टर में 1 स्टेटमेंट के कोरस्पॉन्डिंग स्टोर करा लिया लॉक की वैल्यू को। फिर क्या किया इसने, 2 और 3 चलाया, 2 3 के कोरस्पॉन्डिंग पता चला कि 0 नहीं है, सॉरी इसकी वैल्यू 0 है, इसलिए हम 4 नंबर स्टेटमेंट में जाएंगे। 4 नंबर में जाएंगे इसका मतलब क्या है कि हम क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूट करेंगे, और क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूशन
ये कर ही रहा था, उसी बीच में इसका प्रीमिशन हो जाता है। और प्रीमिशन के बाद जो P1 प्रोसेस जिसको हमने प्रीम किया था उसको हम रिस्टोर कर रहे हैं, और रिस्टोर करने के बाद उसका हम स्टेटमेंट नंबर 2 स्टेटमेंट नंबर 3 चला रहे हैं। तो आप ध्यान से देखो, R0 रजिस्टर में P1 प्रोसेस ने अपने प्रीवियस एग्जीक्यूशन में जो वैल्यू स्टोर की थी वो स्टोर की थी लॉक की 0 वैल्यू, क्योंकि उसने लॉक की 0 वैल्यू एग्जीक्यूट की थी, इसलिए वो फोर्थ नंबर स्टेटमेंट में जाएगा। फोर्थ नंबर स्टेटमेंट में जाने के बाद लॉक की वैल्यू 1 वो सेट कर देगा और क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री कर जाएगा। ठीक है, वो क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री कर जाए। इसका मतलब क्या है कि P2 भी क्रिटिकल सेक्शन में है और P1 भी क्रिटिकल सेक्शन में। क्या ये पॉसिबल है कि दो प्रोसेस एक साथ क्रिटिकल सेक्शन में हो? इतनी पॉसिबल नहीं है, इसलिए म्यूचुअल एक्सक्लूजन नहीं होगा। फिर से समझते हैं इसको, इरेज ऑल द थिंग्स हियर। यहाँ पे P1 प्रोसेस ने अपना स्टेटमेंट नंबर 1 चलाया। P1 प्रोसेस ने अपना स्टेटमेंट नंबर 1 अगर चलाया तो इसका मतलब क्या है कि P1 प्रोसेस ने लॉक वेरिएबल की वैल्यू को की रजिस्टर R में स्टोर करा लिया। लॉक की वैल्यू 0 है इनिशियली, ऐसा हमने माना, तो R रजिस्टर में 0 वैल्यू स्टोर हो गई। ओके, अब इसका प्रीमिशन हो जाता है। 1 नंबर स्टेटमेंट इसने एग्जीक्यूट किया था, इसका प्रीमिशन हो जाता है। फिर P2 ने क्या किया, P2 ने भी 1 नंबर स्टेटमेंट चलाया, क्योंकि लॉक की वैल्यू हमने कोई चेंज किया नहीं, लॉक की वैल्यू तो 0 ही है, तो P2 भी लॉक की जो वैल्यू है उसको किसी दूसरे रजिस्टर लेट से R' में 0 को स्टोर करा रहा है। P2 ने 1 नंबर स्टेटमेंट चलाया, लेट से P2 ने 2 भी चलाया, 2 के कोरस्पॉन्डिंग कंपैरिजन हुआ इस R' का 0 से। 3 के कोरस्पॉन्डिंग हमने ये देखा कि क्या जंप करने की जरूरत है, नहीं जंप करने की जरूरत नहीं क्योंकि रजिस्टर की वैल्यू तो 0 है। अगर ऐसा है तो P2 प्रोसेस ने क्या किया, 4 नंबर एग्जीक्यूट किया और 4 नंबर के कोरस्पॉन्डिंग इसने लॉक की वैल्यू को 1 कर दिया और फिर क्या किया, इसने क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री ले ली। अब ये क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूट कर रहा है, ठीक है, फिर इसका प्रीमिशन हो जाता है। P2 का क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूशन करने के दौरान ही इसका प्रीमिशन हो जाता है। फिर हम P1 को रिस्टोर करते हैं। P1 में स्टेटमेंट नंबर 1 चल चुका था, अब स्टेटमेंट नंबर 2 चलना है। ठीक है, स्टेटमेंट नंबर 1 क्या क्या किया था इसने, लॉक की वैल्यू को R0 रजिस्टर में डाल दिया था, लॉक की वैल्यू इसने 0 रीड की थी। फिर इसने कंपैरिजन किया तो इसकी वैल्यू 0 मिली, इसको रजिस्टर की वैल्यू तो 1 0 मिली क्योंकि अब सारा काम रजिस्टर में हो रहा है। फिर इसने देखा कि 0 जंप करने की जरूरत है, नहीं जंप करने की भी जरूरत नहीं क्योंकि हमने 0 रीड किया है। फिर इसके बाद ये फोर्थ नंबर स्टेटमेंट चलाता है, तो 2 3 के बाद इसको फोर्थ नंबर स्टेटमेंट चलाया, लॉक की वैल्यू 1 पहले से सेट थी, एक बार दोबारा से इसने 1 सेट कर दिया, कोई फर्क थोड़ी पड़ा, और ये क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री कर, और ये क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री करके। इसका मतलब क्या है कि दो प्रोसेसेस एक साथ क्रिटिकल सेक्शन में हो गए, P2 भी है P1 भी है। इसका मतलब ये जो सोल्यूशन हमारा है, जो सोल्यूशन मैंने डिजाइन किया, ये म्यूचुअल एक्सक्लूजन गारंटी नहीं कर रहा। और अगर ये म्यूचुअल एक्सक्लूजन ही गारंटी नहीं कर रहा तो बाकी चीजें चेक करने की जरूरत है, क्योंकि हमारा मेन पर्पस म्यूचुअल एक्सक्लूजन को गारंटी करना। ये समझ में आया या नहीं समझ में आया बच्चों, प्लीज टेल मी, रेज योर हैंड्स एंड टेल मी कि ये समझ में आया या नहीं। केवल 10 स्टूडेंट्स को समझ में आया क्लास में? स्टूडेंट्स 18 20 21, चलिए ठीक है, समझते रहिए, धीरे धीरे समझ और आ जाएगा, समझ जाएगा। ठीक है, सर किसी को? हाँ प्लीज बताइए। क्रिटिकल सेक्शन का वर्क बता दीजिए एक बार दोबारा सर, क्या होता है उसमें? जो काउंट वेरिएबल था लास्ट कल हाँ सर, के याद है? हाँ सर, काउंट प्लस प्लस काउंट माइनस माइनस। हाँ तो दोनों एक साथ अलाउ नहीं कर सकते ना, कि काउंट प्लस प्लस भी कर दो, काउंट माइनस माइनस भी कर दो, पैरेलल में नहीं हो सकता, मैंने पैरेलल में नहीं हो सकता, वन बाय वन आफ्टर द अदर हमें करना होगा। यस सर, यही हमें इंश्योर करना है। लेकिन हम कैसे दो प्रोसेसेस पे हम कैसे कंट्रोल एस्टैब्लिश कर सकते हैं, तो दोनों साथ नहीं होना चाहिए, हमारी कंसिस्टेंट वैल्यू आनी चाहिए, इनकंसिस्टेंट नहीं आनी। जैसे मान लो IRCTC टिकट बुकिंग के समय नंबर ऑफ सीट 100 है अभी, तो हमने दो लोगों को एक साथ कह दिया कि दोनों जो है सीट बुक कर दो, तो होगा क्या, सीट बुक करेंगे तो उसके कोरस्पॉन्डिंग 100 से 99 होना चाहिए, 99 से 98 होना चाहिए अगर दो लोग बुक कर रहे हैं तो। लेकिन अगर हमने दोनों को साथ में ही वो वेरिएबल रीड करा दिया तो दोनों 100 रीड करेंगे और 100 रीड करने के बाद दोनों 99 कर देंगे, और दोनों 99 करने के बाद फिर स्टोर कर देंगे 99, तो इनकन्सिस्टेंट हो गए ना वैल्यू, जो वैल्यू 98 होनी चाहिए तो वो 99 हो गई। समझे इसको? यस सर, ठीक है,
नाउ लेट्स सी अनदर सिनेरियो. वैसे इस सिनेरियो में कुछ खास नहीं है, जस्ट सी दिस. इसमें हमने कहा कि स्टेटमेंट नंबर वन, P1 ने स्टेटमेंट नंबर वन चलाया. स्टेटमेंट नंबर वन के कोरस्पॉन्डिंग क्या होगा कि R0 में एक वैल्यू स्टोर हो जाएगी. तो लेट्स से R0 में एक वैल्यू स्टोर हो गई, लॉक की जो भी वैल्यू है वो स्टोर हो. फिर इसका प्रीमिशन हो गया. फिर P2 प्रोसेस ने क्या किया, वन नंबर स्टेटमेंट चलाया. P2 प्रोसेस ने किसी R1 रजिस्टर में मान लेते हैं कि लॉक की वैल्यू स्टोर करा लिया, और इसने 2 चलाया, इसने 3 चलाया. ठीक है, इसने 2 चलाया और 3 चलाया. अच्छा, इसने 1 चलाया, 2 चलाया, 3 चलाया. अब लॉक की वैल्यू पे डिपेंड करता है, ये लॉक की वैल्यू पे डिपेंड करता है कि ये क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री कर पाएगा या नहीं कर पाएगा. ठीक है, फिलहाल मान लेते हैं कि इसने जंप वगैरह चेक कर लिया, सब कुछ कर लिया, लेकिन अभी इसका प्रीमिशन हो. इसके प्रीमिशन के बाद फिर से P1 प्रोसेस ने चेक किया, सॉरी P1 प्रोसेस ने 2 नंबर स्टेटमेंट एग्जीक्यूट. ठीक है, P1 प्रोसेस ने 2 नंबर स्टेटमेंट एग्जीक्यूट किया. क्या इससे कोई फर्क पड़ा, क्या इस स्टेटमेंट के कन्वर्जन में कोई मैंने कोई कोई हमारा फर्क पड़ा? एक्चुअली हुआ क्या कि हमने ये बात कही है कि ऐसे नहीं, 1 2 3 4 करके सॉल्व, सॉरी दिस 1 2 3 4, फिर इसमें P1 में भी 2 3 4 कर दो. अब बताओ, ठीक है, अभी हमने क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री नहीं कराई, अभी हमने केवल 4 नंबर स्टेटमेंट तक चलाया. तो अगर हमने 1 चलाया, 2 चलाया, 3 चलाया, फिर 4 चलाया, इसका मतलब क्या है कि जो P2 प्रोसेस है वो, अगर ड्रेसिंग रूम के एग्जाम्पल अगर हम लें, तो इसने ऑक्यूपाइड टैग लगा दिया. इसी तरह से P1 प्रोसेस ने भी ऑक्यूपाइड टैग लगा दिया, क्योंकि 2 3 4 इसका एग्जीक्यूट हुआ. तो दो प्रोसेस ने एक साथ ऑक्यूपाइड टैग लगा दिया. कहाँ पे लगा दिया, ड्रेसिंग रूम. इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे म्यूचुअल एक्सक्लूजन गारंटी नहीं. ठीक है, भले इसने एंट्री नहीं की इन दोनों ने, अभी क्रिटिकल सेक्शन में दोनों की एंट्री नहीं हुई, क्योंकि क्रिटिकल 4 नंबर स्टेटमेंट के बाद प्रीमिशन इसका हो गया. लेकिन 4 नंबर तक अगर ये एग्जीक्यूट कर लिया, तो ड्रेसिंग रूम के एग्जाम्पल के हिसाब से दोनों प्रोसेस ने एक साथ ऑक्यूपाइड टैग लगा दिया. ये सही नहीं है ना, दो लोग एक ऑक्यूपाइड टैग लगाए. 4 नंबर स्टेटमेंट तो यही है ना कि लॉक को 1 सेट करना है ना. अगर 4 पहुंच गए हो तो 5 नंबर जाते ही आप एंट्री भी कर जाओगे क्रिटिकल सेक्शन में. तो जस्ट एक मैंने ये वाला जो स्लाइड है वो इसलिए बनाया क्योंकि वो आप समझ जाए कि दो लोग एक साथ ऑक्यूपाइड टैग लगा रहे हैं. तो स्टेटमेंट नंबर 4 जो है, जिसमें कि लॉक की वैल्यू 1 सेट हो रही है, दैट इज सेटिंग द ऑक्यूपाइड टैग. ओके, नाउ अब बात करते हैं इस एग्जांपल की. इस एग्जाम्पल में अगर आप ध्यान से देखो, मैंने कि प्रीवियस एग्जाम्पल का ही वो है, थोड़ा सा और जनरलाइज करने की कोशिश है. मान लो कि दो ही प्रोसेस नहीं है, एन प्रोसेस है, एन प्रोसेस है. पहले प्रोसेस ने, P1 प्रोसेस ने 1 नंबर स्टेटमेंट चलाया, तो इसने किसी R1 रजिस्टर में लेते 0 वैल्यू सेट कर ली, लॉक की वैल्यू मान लेते हैं 0. फिर P2 प्रोसेस ने भी क्या किया, मैंने P1 का प्रीमिशन हो गया, P2 ने भी स्टेटमेंट नंबर 1 चलाया, तो किसी R2 रजिस्टर में P2 प्रोसेस ने लॉक की वैल्यू 0 रीड करके डाल दी. फिर P3 प्रोसेस ने ही ऐसा ऐसा किया, उसने भी जो है क्या किया, 0 अपने किसी एक रजिस्टर में रख दिया, एंड सो ऑन सो फोर्थ. लेट्स से nth प्रोसेस है, उसने भी स्टेटमेंट नंबर 1 एग्जीक्यूट किया, तो वो भी जो है लॉक की वैल्यू 0 रीड करके किसी रजिस्टर में डाल देगा RN में. फिर इसके बाद P1 प्रोसेस स्टार्ट करता है अपना स्टेटमेंट नंबर 2 3 4, क्योंकि इसने 0 वैल्यू रीड की थी, तो इसलिए लॉक की वैल्यू को 1 करके ये क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री कर सकता है. फाइन, ठीक है, क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूट कर रहा है और प्रीमिशन हो गया इसका. फिर P2 प्रोसेस ने भी लॉक की वैल्यू 0 ही रीड की थी, तो 2 3 4 क्रिटिकल सेक्शन, ये भी क्रिटिकल सेक्शन एंटर कर गया. अब मान लो इसका भी प्रीमिशन हो गया. फिर P3 प्रोसेस, उसने भी क्या किया, 2 3 4 स्टेटमेंट एग्जीक्यूट किया, फिर क्रिटिकल सेक्शन एंट्री कर गया, एंड सो ऑन सो फोर्थ. nth प्रोसेस भी 2 3 4 चलाएगा और क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री कर गया, है ना. तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे जो हम क्रिटिकल सेक्शन चला रहे हैं, सॉरी, क्रिटिकल सेक्शन में n प्रोसेस लगातार माने पैरेलल में हो सकते हैं, क्या ये पॉसिबल है? ये तो सारी कंडीशन ही वायलेट करके यहाँ पे म्यूचुअल एक्सक्लूजन गारंटी. इट्स ऑल अबाउट ऑल दोज एग्जाम्पल्स दैट आई हैव टेकन, इट्स जस्ट टू एक्सप्लेन दैट not only for two processes, but if there are n processes also, and we are preempting them after the statement number one, then all these processes can enter the critical section at the same time. So mutual exclusion is not guaranteed here. Please disturb.
रिमेम्बर दिस क्लियरली, समझ में आ पा रहा है कुछ या नहीं? एंड प्रोसेसेस के बारे में क्या समझ में आया आपको? क्या एंड प्रोसेस क्रिटिकल सेक्शन में हो सकते हैं या नहीं, क्यों नहीं हो सकते? यस और नो? आई एम टेकिंग हाफ मिनट ब्रेक बने आप लोगों के रिस्पॉन्स के लिए केवल। ये बात समझ में आई? कितने लोगों को समझ में आई ये बात कि एंड प्रोसेसेस भी क्रिटिकल सेक्शन में एक साथ एंटर कर सकते हैं? मैंने हर सर प्रोसेस मतलब के लिए प्रिम्पशन करने पे लॉक वेरिएबल वर्क नहीं करता है। नहीं कर रहा ना, आपको तो दिख रहा है। एक्चुअली क्या है कि असेंबली लैंग्वेज में तो कन्वर्ट हमें करना ही पड़ेगा, क्योंकि आपको भी पता है कि कंप्यूटर सिस्टम जो वर्क करेगा वो आपके इंस्ट्रक्शंस को माइक्रो इंस्ट्रक्शंस में तोड़ेगा ही। तो माइक्रो इंस्ट्रक्शंस में तोड़ेगा तो माइक्रो इंस्ट्रक्शंस का प्रिम्पशन होगा ना, इंस्ट्रक्शन का प्रिम्पशन थोड़ी होगा, क्योंकि सीपीयू को जो एग्जीक्यूशन होगा वो माइक्रो इंस्ट्रक्शन के फॉर्म में। ओके, तो एंड प्रोसेस एंटर कर सकते हैं क्रिटिकल सेक्शन में लॉक वेरिएबल का अगर आप यूज करें। ठीक है, चलिए अब देखिए एक और सोल्यूशन है। उस सोल्यूशन में हमने कुछ नहीं किया है, हमने ये जो दो स्टेट, ये जो सोल्यूशन वन अभी जो आपने हम लोगों ने डिस्कस किया उसमें स्टेटमेंट नंबर फोर देखिए। स्टेटमेंट नंबर फोर क्या कर रहा है? स्टेटमेंट नंबर फोर जो है वो लॉक में वन स्टोर कर रहा है। दिक्कत तो इसी रीजन से है ना कि आपने लॉक जीरो रीड तो किया लेकिन लॉक वन जो है बहुत देर बाद में किया। आप एक काम करो, इसको ऊपर पहुंचा दो, ठीक है? रीड करते ही लॉक की वैल्यू को वन कर दो। तो ये दो स्टेटमेंट एक साथ आ गए। जस्ट चेक कीजिए, जो सोल्यूशन टू हमने राइट हैंड साइड पे लिखा है उसमें हमने दोनों स्टेटमेंट को एक साथ लिख दिया। पहले क्या किया कि रीड कर लिया लॉक की वैल्यू, और लॉक की वैल्यू जीरो हो चाहे वन हो लेकिन आप लॉक में वन स्टोर, ठीक है? लॉक की वैल्यू जीरो हो या वन हो कुछ मत करो, लॉक की वैल्यू को वन करो, ठीक है? पहले रीड करके रख लो। लेकिन इट इज समथिंग लाइक ड्रेसिंग रूम का एग्जाम्पल फिर से लेते हैं। आप अपने पॉकेट में हमेशा एक टैग रखे रहो, ठीक है? यू आर द पर्सन जिसको ड्रेसिंग रूम में जाना है, तो आपने क्या किया कि आपके पास पॉकेट है, उस पॉकेट में एक टैग हमेशा रहता है। कौन सा? ऑक्यूपाइड वाला, ठीक है? आपके पास ऑक्यूपाइड टैग हमेशा रहता है। अगर आपको एक्सेस करना है ड्रेसिंग रूम तो उस केस में आप कुछ मत करो, आप देखो मत कि कौन सा टैग लगा है। यहाँ पे जो टैग लगा है उसको उठाओ अपने पॉकेट में रख लो, और अपने पॉकेट से एक ऑक्यूपाइड टैग यहाँ लगा, ठीक है? फिर से सुनो मैंने क्या कहा, मैं हटा रहा हूँ सारे नोटेशन यहाँ से। ड्रेसिंग रूम के एग्जांपल से मैं समझ रहे हैं कि ड्रेसिंग रूम में टैग लगा हुआ है, अभी तक टैग ही लगा था ना, ऑक्यूपाइड या वैकेंट। तो आप इस टैग को अभी देखो मत, एक काम करो कि जो भी टैग लगा है ड्रेसिंग रूम पे उस टैग को अपने पास रख लो, और अपने पॉकेट से एक टैग निकाल के ऑक्यूपाइड यहाँ पे लगा, ठीक है? टू स्टेप प्रोसेस हुआ। अच्छा अब क्या करो कि देखो कि जो टैग पहले से लगा था ड्रेसिंग रूम में, जो आपके पॉकेट में अभी है, वो कौन सा टैग है? अगर वो वैकेंट है तो एंट्री कर जाओ क्रिटिकल सेक्शन में, और अगर ऑक्यूपाइड है तो फिर से दोबारा से जाओ ड्रेसिंग रूम में और देखो कि वो वहां वहां पे जो भी टैग है उसको निकालो अपने पॉकेट पे डालो और ऑक्यूपाइड फिर से वहां लगा दो। तो लगातार करते रहो, बिजी वेटिंग सोल्यूशन तो है ही है, ठीक है? सो मैं लास्ट टाइम इसको बता रहा हूँ आपको कि यहाँ पे हम ये कर रहे हैं कि जो टैग है, जो भी टैग लगा है ड्रेसिंग रूम पे उठा के अपने पॉकेट में रख लो, और एक नया टैग वहां लगा तो ऑक्यूपाइड, ठीक है? अगर माने इसके इस स्टेप के बाद पॉकेट में जो आपने टैग रखा है अभी भी जस्ट वहां से उठा के उसको चेक कर लो, अगर वो ये बता रहा है कि वो वैकेंट है तो एंट्री कर जाओ, वैकेंट नहीं है तो दोबारा से जाओ फिर से ड्रेसिंग रूम पे, दोबारा से जाके फिर से वहां का टैग अपने पॉकेट में रखो, वहां पे ऑक्यूपाइड लगा दो। तो लगातार इस काम को करते रहो। तो जो वन और टू नंबर स्टेटमेंट है वो यही कर रहा है, वो ये कह रहा है कि लॉक की वैल्यू को R0 वेरिएबल में सेट कर लो, पहले चेक मत करो बस सेट कर लो, R0 में ले लो उसको, और उसके बाद फिर लॉक में वन वैल्यू स्टोर करो, स्टोर वन इन द लॉक, ठीक है? नाउ अब चेक करो क्या R0 की वैल्यू जीरो है, क्या रजिस्टर की वैल्यू जीरो है? अगर जीरो है तब क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री कर जाना, नहीं तो फिर से लूप करो, फिर से यही काम करो, जंप इफ नॉट जीरो, ठीक है? फिर से लूपिंग करते रहो, लूप में रहो। तो सोल्यूशन लगभग वैसा ही है लॉक वाला, बट लेकिन यहाँ से थोड़ा सा वेरिएशन है
आप लॉक पहले सेट करें, है ना, लॉक आप डिले कर रहे हो इसी रीजन से आपको प्रॉब्लम हो रही है। अगर आपने लॉक पहले सेट किया होता तो आपको प्रॉब्लम नहीं होती। ठीक है, इसका एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग, देखते हैं कि क्या इस सोल्यूशन ने हमें हमारी जो प्रॉब्लम उसको सॉल्व किया या नहीं किया। तो यहाँ ये कहा जा रहा है कि P1 प्रोसेस है, P1 प्रोसेस ने स्टेटमेंट नंबर 1 लिया, 1 एग्जीक्यूट किया, मतलब कि जो भी लॉक की वैल्यू थी, मान लेते हैं कि लॉक की वैल्यू 0 थी, तो P1 प्रोसेस से कॉरेस्पॉन्डिंग R0 रजिस्टर में लिखते, सॉरी R1 रजिस्टर में लिखते, वैल्यू आ गई 0। फिर इसका प्रीम्पशन हो गया। अब P2 प्रोसेस ने स्टेटमेंट नंबर चलाया 1, P2 प्रोसेस ने भी स्टेटमेंट 1 चलाया, इसका मतलब कि किसी दूसरे रजिस्टर में लॉक की वैल्यू जो कि 0 थी वो 1 सेट हो गई, सॉरी 0 ही सेट हो गई, बाकी जो भी वैल्यू थी वो 0 सेट हो गई रजिस्टर। फिर इसने 2 नंबर भी चला दिया, क्या किया, जो P2 प्रोसेस है उसने लॉक की वैल्यू को 1 कर दिया। फिर इसने स्टेटमेंट नंबर 3 चलाया, कंपैरिजन किया, यस लॉक की माने रजिस्टर की वैल्यू 0 है, 0 है, इसलिए इसने 4 चलाया और क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री कर। ठीक है, अब इसका प्रीमिशन हो जाता है, फिर P1 प्रोसेस आता है, P1 प्रोसेस 2 नंबर स्टेटमेंट चलाता है, 2 नंबर क्या कर रहा है कि लॉक की वैल्यू में 1 स्टोर करना, लॉक में 1 पहले से था, एक बार दोबारा से स्टोर कर दोगे 1 तो क्या फर्क पड़ता है। 3 नंबर स्टेटमेंट हमने चलाया, 3 नंबर ने कंपैरिजन किया, R0 की वैल्यू 0 है क्या, यस 0 है, क्योंकि जो रीड किया था P1 प्रोसेस में वो भी 0 ही रीड थे, क्योंकि इसने 0 रीड किया था तो 4 चला और क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री किया। इसका मतलब क्या है कि P1 भी क्रिटिकल सेक्शन में, P2 भी क्रिटिकल सेक्शन में, हाउ इज इट दिस पॉसिबल, तो म्यूचुअल एक्सक्लूजन यहाँ पे भी गारंटी नहीं। ठीक है, यहाँ पे भी म्यूचुअल एक्सक्लूजन की समस्या आ रही। तो आपको एक्चुअली करना क्या है कि स्टेटमेंट नंबर 1 और स्टेटमेंट नंबर 2 जो है वो एक साथ अगर चले तो आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। ठीक है, स्टेटमेंट नंबर 1 और स्टेटमेंट नंबर 2 अलग अलग ना चल के दोनों एक साथ चले तो आपका काम हो जाएगा। इसको हम क्या कह रहे हैं, इसको ये कह रहे हैं कि टेस्ट सेट लॉक, टेस्ट सेट लॉक। ठीक है, टेस्ट सेट लॉक, इससे क्या किससे फर्क क्या पड़ेगा, जैसे मान लो कि हमने मान लिया कि 1 2 को कंबाइन करके हमने स्टेटमेंट नंबर 1 बना दिया, तो P1 प्रोसेस ने अगर 1 नंबर स्टेटमेंट चलाया तो इसने ना केवल R0 की वैल्यू जो 0 रीड किया, साथ ही साथ इसने लॉक की वैल्यू को 1 भी सेट कर दिया। तो भले ही यहाँ पे ये प्रिंट हो जाए और P2 प्रोसेस आए और 1 नंबर स्टेटमेंट चलाएगा तो वो लॉक की वैल्यू को 0 ना रीड करके 1 रीड करेगा, तो ये एंट्री नहीं कर पाएगा क्रिटिकल सेक्शन। ठीक है, केवल एक ही प्रोसेस एक बार में क्रिटिकल सेक्शन में जा पाएगा अगर हम 1 और 2 नंबर स्टेटमेंट को कंबाइन कर दें। 1 और 2 नंबर स्टेटमेंट जो हमारा है उनको मान ले कि एक ही स्टेटमेंट। ठीक है, तो हम कर सकते हैं इसको, हार्डवेयर सोल्यूशन इसका ले सकते हैं। हार्डवेयर में हमने इस तरह की बात कर दी है कि जो भी सोल्यूशन है उसको इसके थ्रू पास होना पड़ेगा, टेस्ट सेट लॉक, इसका मतलब TSL, इसको शॉर्ट में हम TSL कह रहे हैं, है ना। तो TSL अगर हम बना पा रहे हैं तो इसका मतलब है कि हम म्यूचुअल एक्सक्लूजन गारंटी कर पाए, और अगर हम TSL नहीं बना पा रहे हैं इसका मतलब क्या है कि म्यूचुअल एक्सक्लूजन हमारा गारंटी नहीं। आज के लिए इतना ही रखते हैं, तो कल हम लोग फिर डिस्कस करते हैं।